सांस लाउड नहीं होती, पर जब हैवी हो जाए तो जिंदगी स्लो लगने लग जाती है। हम कफ सिरप ढूंढते रह जाते हैं, पर सही तरीके से सांस लेना तो भूल ही जाते हैं। तो चलो आज हम अपने लंग्स को रेस्ट नहीं देते, सही ब्रीदिंग सिखाते हैं विद 3 सिंपल प्राणायाम। डीप बेली ब्रीदिंग, पेट से सांस लो, जितनी गहरी सांस उतने स्ट्रॉन्ग लंग्स। अनुलोम विलोम, जब ब्रीथ बैलेंस होती है बॉडी भी बैलेंस हो जाती है। भ्रामरी प्राणायाम, इस आवाज में लंग्स का स्ट्रेस डिसॉल्व हो जाता है। सांस को कंट्रोल मत करो, उसे समझो। इस रील को सेव करो और अपने लिए रोज 10 मिनट निकालो, क्योंकि अगर आपके लंग्स बेहतर होंगे तभी तो आप बेहतरीन होंगे।